दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं द गुड मोरो की, जो जॉन डॉन जी के द्वारा लिखा गया है। तो आइए दोस्तों, इस पोएम को पढ़ते हैं और इन्हें समझने की कोशिश करते हैं। आई वंडर बाय माई थ्रॉट व्हाट द एंड आई डिड टिल वी लव्ड, वेयर वी नॉट वीन टिल देन। कवि कहते हैं कि सच में मुझे आश्चर्य होता है कि जब तक हम प्रेम में नहीं पड़े थे तब तक हम क्या कर रहे थे। बट सक्ट ऑन सेंचुरी प्लेजर्स चिल्लेसली, क्या हम छोटे बच्चों की तरह बचकाने सुखों में लगे थे? और श्रॉन्टेड वी इन द सेवन स्लीपर्स डैन, या हम सात सोनों वाले की तरह गहरी नींद में थे जिन्हें आलसी जीवन का ज्ञान नहीं था। टी वॉज सो बट दिस ऑल प्लीजर्स फैंसीज बी, इफ एवर एनी ब्यूटी आई डिड सी। टी वॉज सो मतलब यस इट वॉज सो, हाँ ऐसा ही था। पहले के सारे सुख केवल कल्पना थे। अगर मैंने पहले कभी किसी सौंदर्य को देखा और चाहा तो विच आई डिजायर्ड एंड गॉट टी वॉज बट अ ड्रीम ऑफ दी। पहले कभी किसी सौंदर्य को देखा और चाहा तो वह सब केवल सपना था। आलसी सौंदर्य तो तुम ही हो। And now good morrow to our walking souls, which watch not on another out of fear। अब हमारी आत्माएं जाग चुकी है, अब हमारे प्रेम का सुप्रभात यानी सवेरा हो चुका है। अब हम एक दूसरे पर डर या ईर्ष्या के कारण निगाह नहीं रखते। For love, all love of other sides controls and makes one little room and everywhere। हमारा प्रेम ही सारी इच्छाओं पर हावी है, यह छोटा सा कमरा हमारे लिए पूरी दुनिया बन गया है। Let sea discovers to new worlds have gone, let maps to others worlds on worlds have shone, let us possess on world, each hath one and is one। कवि इस लाइन के माध्यम से कहना चाहते हैं कि समुद्री खोजी चाहे नई दुनिया खोजें, नक्शे चाहे हजारें जगहें दिखाएं, हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे पास पहले से ही एक संपूर्ण संसार है जो है हमारा प्रेम। हम दोनों में से हर एक का दुनिया है और मिलकर हम एक ही संसार बन गए हैं। My face in thine eye, thin in mine appears, and true plain hearts do in the faces rest। Where can we find two better hemispheres, without sharp north, without declining west। कवि कहते हैं कि मेरी आँखों में तुम्हारा चेहरा दिखता है और तुम्हारी आँखों में मेरा। हमारे सच्चे दिल एक दूसरे के चेहरे में झलकते हैं। कहाँ मिल सकते हैं ऐसे दो गोलार्ध, दुनिया के आधे हिस्से जो पूरे हो, जिनमें न ठंडापन, जैसे उत्तर में न ठंडापन हो, न ढलान, पश्चिम में कड़ा न ढलान हो। What ever dies was not mixed equally, if our two loves be one। और thou and I love so alike, that none do slacken, none can die। कवि इस माध्यम से कहना चाहते हैं कि जो भी चीज़ असमान होती है वह नष्ट हो जाती है, लेकिन अगर हमारा प्रेम वास्तव में एक है, समान और मजबूत है, तो वह कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता है। दोस्तों, यह पोएम यही समाप्त होती है। आशा करता हूँ कि आप लोगों को पोएम समझ आया होगा। मिलेंगे किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।